बहुत दर्द हो रहा मम्मी। रुको, तुम रुको, मत जाओ अभी। हाँ मम्मी, पैर में बहुत दर्द हो रहा है। मैं घर आना चाहता हूँ मम्मी। काम तो करना ही पड़ेगा, काम नहीं करने से सैलरी नहीं मिलेगा। ओ, इसका पैर में तकलीफ है बट नहीं बोल रहा। हाँ माँ, थोड़ा समझने के लिए कोशिश करो। मैं देखता हूँ अगले महीना भेजने के लिए। पैर का हालत कैसा है आपको मालूम है ना, बहुत दर्द होता है, ज़्यादा काम करने से खून निकलता है। अरे, इसका ये प्रॉब्लम है तो भी ऐसा काम कर रहा है। हाँ माँ ठीक है, अपना ध्यान रखना, ठीक है ना। हाँ हाँ, मैं कॉल करूँगा, आप टेंशन मत लो, ठीक है। हाँ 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 ठीक है। अरे ठीक है, इसको देखना पड़ेगा।